गाइस मेरी प्लम्बिंग की फिटिंग बाथरूम में चालू हो गई है। 4 इंची ड्रेन और आउटलेट का पानी का लाइन पड़ चुका है। ये मेरा चेम्बर है। ये उसके बाद ये मेरा जा रहा है बाथरूम की लाइन। ये प्लम्बिंग का सामान रखा हुआ है। उसके बाद किचन में जा रहा है ड्रेन। हमारी लाइन होती हुई ऐसी आ गई प्लम्बिंग की। उसके बाद ये किचन में गया है ड्रेन का पानी। 1 इंची लाइन जोड़ रहे हैं। ये पानी का आउटलेट इनलेट है गाइज। ये बाहर इसी तरह निकल जाएगा। चेम्बर बन के तैयार हो गया गाइज। इसी तरह वीडियो मिलता रहेगा यूट्यूब पे। चैनल को लाइक सब्सक्राइब